हेलो, मैं आरजे नीर सिंह। आज हमारे स्टूडियो में उपस्थित है पर्यावरण विशेषज्ञ दिनेश कनाडे। दिनेश कनाडे जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। धन्यवाद। नेचर डे साल में सिर्फ एक बार नहीं बल्कि हर दिन सेलिब्रेट करना चाहिए। अगर हम हमारे नेचर को इसी तरह प्रदूषित करेंगे तो हमारी आने वाली पीढ़ी को क्या जवाब देंगे। ऐसे कितने उदाहरण हमने सुने हैं और देखे हैं जब नेचर स्पिरिट हमें सबक सिखाती है। बिल्कुल सही बात कही आपने। अच्छा है कि लोगों की समझ जल्दी से ये बात समझ आ जाए। प्रोजेक्ट 1 का क्या हुआ कि पर्यावरण नहीं। और अपने स्वास्थ्य के साथ प्रोजेक्ट 1 किसी भी कीमत में सक्सेस होना चाहिए। नहीं रुक, मैं वही ऑफिस में आ रहा हूँ, ठीक है? तब हमें गंभीर परिणाम भुगतना पड़ता है और तब हम सब कुछ खो चुके होते हैं। अच्छा है कि लोगों को इस बात को जितनी जल्दी हो सके समझ लेना चाहिए कि बेबी नहा रहे थे। और बेबी, और क्या प्लान है आज का? अच्छा, एक काम करना, जो मैंने वैलेंटाइन डे में लिपस्टिक दिया था वो भी लगा लेना। लाल लिपस्टिक अच्छा लगता है। अरे मेरी जान है लाल। बेबी, आज तुम्हारी मनपसंद वाली पिक्चर देखेंगे। हाँ क्यों नहीं? क्या मेरे को गुस्सा आ रहा है? क्यों बेबी? अच्छा, मैं दिन भर फोन नहीं किया इसके लिए। कितना प्यार करती हूँ मुझसे। आज तो पक्का आइसक्रीम खिलाऊंगा तुमको। हाँ वही गलीना वाला। ठीक है, मिलते पक्का।
सरोज रज निज मन मुकुर सुधारी, बरनौ रघुवर विमल जसु, जो दायक फल चारी। बुद्धिहीन तनु जानिके, सुमिरो पवन कुमार। बल बुद्धि विद्या देहु मोहि, हरौ कलेश विकार। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहुँ लोक उजागर। रामदूत अतुलित बल धामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम बजरंगी, सुमति निवार सुमति के संगी। कंचन बरन विराज सुवेशा, कानन कुंडल कुंचित। ओ मेरा बेबी। ठीक है, ठीक, कोई बात नहीं। हाँ हाँ हाँ, उस गांव में देख कमाल दिखती हो तुम एकदम। अच्छा, वो जो मैंने दिया था, मेरा मतलब वेनिला वाला लिपस्टिक जो दिया था बड़ा मुझे अच्छा लगता है वो टेस्ट। हाँ हाँ, अरे तब तो बड़ा बहुत मजा आएगा। अच्छा, फिर क्या हुआ? थोड़ी देर के बाद फोन करो, थोड़ी देर में। प्लीज बेबी प्लीज। हाँ रखना। सर गुड इवनिंग सर। 3 दिन से फोन कर रहा हूँ आपको, ऑफिस भी नहीं आ रहा हूँ सर। वो प्रोजेक्ट 1। हाँ? सर आपकी तबीयत तो ठीक है ना? सर गंदी बदबू आ रही है। सर आपको नहीं आ रही है? बिना कॉल किए घर पे मत आना। सर सॉरी सर, आप ठीक हो ना? गेट आउट। सर गेट आउट। लो खाओ।